तो ये है दोस्तों, और ये जो मेरे पास ये पहले वाला है ये कीबोर्ड, इसमें आप लोग देख सकते हैं ये दोनों एकदम पूरा कीबोर्ड इसके अंदर तक गया हुआ है। ये पूरा अंदर का स्पेस दिखाई दे रहा है, ये काफ़ी यूनिक है। हेलो दोस्तों, नमस्कार। और बहुत दिनों बाद एक नया वीडियो आप लोग के लिए है, तो स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल रस्तोगी ब्लॉग में। तो दोस्तों, आज मैंने एक कीबोर्ड ऑर्डर किया था, वो मेरे पास आ चुका है और मैं इसे अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं। और चलिए यहाँ कैमरा मैन थोड़ा आइए पास में, और इसे मैं करूँगा अनबॉक्सिंग। और ये कैसा दिया है फ्लिपकार्ट ने, ये आप लोग को मैं दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों, ये है कीबोर्ड, और इसमें ये मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया था। तो काफ़ी इसका बारे में मैंने देखा था, तो काफ़ी मेरे दोस्त लोगों ने बताया था कि अच्छा आता है इसका, ये कंपनी का। तो चलिए इसको देखते हैं अंदर से, ये अंदर में कैसा है। क्योंकि इससे पहले मैंने जो ऑर्डर किया था वो टूटा हुआ आ गया था, तो रिप्लेस किया मैंने, फिर उसके बाद ये आया दूसरा वाला। ऐसी मिस्टेक्स होती रहती है। तो ये है हमारा एक नया कीबोर्ड। और हालांकि पीछे मेरे देख सकते हैं आप लोग कि कितना सारा ये दो पड़ा हुआ है, लेकिन दोनों ये खराब हो चुका है और इसलिए मुझे ये नया ऑर्डर करना पड़ा था। तो ये है दोस्तों, देख सकते हैं वायर लेस नहीं है ये दोस्तों। इसमें एक नया चीज़ है, ये कीबोर्ड आप लोग देख सकते हैं, ये नीचे से पूरा स्पेस इसका दिखाई दे रहा है। और ये जो मेरे पास ये पहले वाला है ये कीबोर्ड, इसमें आप लोग देख सकते हैं ये दोनों एकदम पूरा कीबोर्ड इसके अंदर तक गया हुआ है, जो टाइपिंग हम लोग करते हैं। और ये देख सकते हैं ये पूरा नया टाइप का है, ये पूरा अंदर का स्पेस दिखाई दे रहा है, ये काफ़ी यूनिक है। और ये नया आया है, कंपनी का नया मॉडल है, तो काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। तो दोस्तों, आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ये कीबोर्ड कैसा है, अगर किसी के पास है तो वो लोग भी बताइएगा, इसका फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। और भी कुछ अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं इस टाइप का कुछ वीडियो बनाऊँ तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।